कहा वीडियो नहीं बनाती तो देख सकला राधिया के भी खांसी भी है ये है तो सेल हमरे हार जय धर्म से तारा ब्लॉग में तोहरे मन के फिर से बार स्वागत करीला। तोहरे मन के ऐसा ना उम्मीद करी लेकिन तोहरे मन सब ठीक होबा और हमरे मन थोड़ा सा भी ठीक नहीं ही। तोहरे मन के आवाज़ सुन के पता चल जाए कि हमारा थोड़ा सा गला बैठल है। और अभी का बोली रांची का जो मौसम है कहना 4-5 दिन से इतना कड़ा धूप करत है, वजह से भी मेरा गला बैठ जाए खांसी और सर्दी से तो परेशान हो जाए हम। और कभी पानी देवत है कभी एकदम कड़ा धूप कर देवत है, वजह से बहुत मतलब का बोलिए तबीयत खराब करदम खांसी जो सर्दी है ना एकदम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए, एकदम गला भी बैठ जाए तो थोड़ा बहुत बोले भी सकत ही। और देखा राधिया इधर बैठल है, पिछले ब्लॉग में हमारे देखबा और राधिया कर भी तबीयत खराब हो जा रहा है लेकिन अभी फ़िलहाल ठीक है, लेकिन इकर भी सर्दी और खांसी है। तो सभी को एक बार जोहार बोल दे बेटा, जोहार बोलो। तो अभी कुछ नहीं बोली क्या है कि अभी सोए के उठे बोल के कुछ नहीं बोला थे। तो चला अभी हमरे कर बाहर के मौसम दिखाए ले कैसन है। और अभी शाम का टाइम हो जाए और अभी शाम कर बजे थे 5 और हमरे कर अभी आराध्या के साथ वीडियो स्टार्ट करा थी। तो चला बाहर लेके तोहरे मन के बाहर के नज़ारा दिखाईला। देखा बाहर का नज़ारा, अभी मौसम थोड़ा ठीक कर है और हवा चलत है। और अभी हम आंगन अभी ही झाड़ू कर रही और देखा फिर अभी इमली पत्ता गिर के पूरा आंगन ख़राब हो जाए। और हमरे घर छोटा सा देखा गार्डन बोलवा एकदम पेड़ वेड़ सब लगल है। अभी कर जो फूल है सब कर पानी पट जाए है देख सकला। और अभी इतना धूप है कि अभी फूल भी नहीं खिले। अच्छा सा ठंडा कर सीजन में बहुत ही अच्छा फूल रहेला और ज़्यादा आंगन एकदम हरा भरा गार्डन जैसा दिखेला। और देखा हमरे घर इधर अनार गछ भी है, उधर जामुन गछ भी है, बहुत सारा पेड़ ऐसा लगल है जो कि यूजफुल है। तो चला अभी आगे और दिखाएला तोहरे मन के। देखा इधर आम कर पेड़ है, जिस बार आम फलबे नहीं कर रहे, एक साल फरल और उसके बाद फरबे नहीं कर। इधर कंडील गछ जे कि पिल्ला फूल होवेला भी तो फूल भी नहीं खिले। इधर है नीम गछ जेकर में भी अनार कर पेड़ जेकर में अनार के अभी फलबे नहीं कर रहे। और इधर कुछ कुछ सब्जी वगैरह भी लगल है जेकर में भी फल अभी नहीं हो है। और इधर देखा भी अमरूद जेकर अमरूद होवल है लेकिन कितना छोटा छोटा है देख सकला। और राधे के डेली आके बोली कि हमके अमरूद खाए के, लेकिन अभी जवाल न खाए तो स्वाद भी नहीं लगी। कितना सुंदर दिखत है हरा भरा। और इमकर पेड़ में तो का ही बोलिए कर जो फल है कितना ज़्यादा फलल है। तोहरे मन के दिखत हन कि नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा फलल है देख सकला। पूरा आंगन ही में पेड़ लगा के भराए दे ही। और खांसी से तो इतना ज़्यादा परेशान ही ना कि का बोलिए। कुछ घरेलू नुस्खा बतावा कि हम यूज करबे कमेंट करके हमार खांसी सर्दी जल्दी से ठीक हो जाए। एकदम बहुत ज़्यादा दिक्कत गला में इधर आराध्या देखा घूमत है। आराध्या हेलो बोल दो बेटा, जोहार बोलो। हाँ जोड़ के जय धर्म। अभी के भी थोड़ा ठीक नहीं लगा थे इसीलिए थोड़ा सा सुस्त है हो है। और इधर है मनी प्लांट और इधर कुछ फूल कर भी पौधा है जेकर में फूल खिला। देखा कितना सुंदर दिखत है लेकिन थोड़ा सा फूल। और इधर भी कुछ कुछ पौधा है कितना सुंदर दिखेला हमरे कर हरा भरा। हमरे के मुनगा कर गछ बोली ले तोहरे मन का बोला देखा कर जो की भी फरल है। और राधिया बेचारी एकदम पूरा शांत हो जाए है। और हमके एकदम खांसी से और सर्दी से तो कुछ बोले का मन भी नहीं करत है। तो चलो अब हमरे चले रूम। तो फ्रेंड देखा हमरे अभी रूम आ जाए और राधिया फिर से सूझ जाए है क्या कि बेचारे के ठीक ही नहीं लगे थे सर्दी और खांसी से। पहले कुछ नहीं बोला था, इतना ज़्यादा बड़बड़ करे लगी का ही बताइए। तो हमरे के सोचली कि अभी वीडियो भी नहीं बनाई तो तोहरे मन में सोचबा कि वीडियो कितना रुक रुक के मन डाले ना, लेकिन क्या करिए तबीयत भी ख़राब हो जा रही बीच में। कुछ दम आवाज़ इतना ज़्यादा बैठ जा रहा है ना गला कि कुछ बोले का मन नहीं करता। अभी थोड़ा सा ठीक लगा था तो सोच ली कि हमरे घर जरी प्यारा प्यारा यूट्यूब फैमिली जो हमरे घर है से मन से थोड़ा सा उमन के भी बताई जरूरी कि हमरे कहा वीडियो नहीं बनाती। तो देख सकला राधिया के भी खांसी भी है ये है। तो सेल हमरे घर आज वीडियो बना थी। और घरेलू दवाई ज़रूर बतावा जे कि हम
खा के जल्दी से हमारे खांसी और सर्दी ठीक हो जाएगी। दवाई खा खा के परेशान हो जाती है। रात में इतना ज़्यादा गला सुरसुराए रहना कि क्या बताइए तोरे मन से। हमरे कर तोहरे यूट्यूब फैमिली है का हमरे कर फैमिली, इसीलिए तोरे मन से हमरे शेयर करा थी अपन दुख। क्या ही बताइए, एकदम कुछ बोले के मन नहीं करता। रात में इतना ज़्यादा और खांसी ज़्यादातर ना रात में ही होवेला। एकदम बहुत ज़्यादा नींद भी खराब हो करते और आराध्य भी रात भर खांसते रहते खाए और हमरे के भी एकदम गला दम इतना ज़्यादा सुस रहा है क्या ही बोलिए। सेल हमरे के वीडियो नहीं बनाते रही तो चला वीडियो को यहीं पे ख़त्म कर दिला। यही छोटा सा वीडियो हमरे के बनाए रही तोहरे मन के बताए ले कि अभी थोड़ा सा हमरे के तबीयत ख़राब हो जाए बोल के हमरे वीडियो नहीं बनाते रही। तो पहले जैसा नहीं हमरे मन के प्यार सपोर्ट की ज़रूरत है तो हमरे के प्यार सपोर्ट करा। वीडियो हम लाने कर कोशिश करबे डेली। तो सबके जय धर्म जोहार। जय धर्म कर दे बेटा। तो फिर मिलबे नेक्स्ट वीडियो में। तो चला।